जितनी दालचीनी उससे 2 गुनी छोटी इलायची, जितनी छोटी इलायची उससे 2 गुनी पिपली, जितनी पिपली उससे भी 2 गुना वंशलोचन, और जितना वंशलोचन उससे 2 गुना धागे वाली मिश्री। इन सबको साथ में मिलाकर इनका बारीक पाउडर बनाकर रख लें, और आधा छोटा चम्मच के करीब इस पाउडर में जरा सा शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार इसे आप चाटना प्रारंभ कर दीजिए। आप पाओगे कि जो खांसी महीनों से किलो के भाव में एंटीबायोटिक खाने के बाद भी नहीं ठीक हो रही थी, वह गिनती के कुछ ही दिनों में दूर हो जाएगी। आपको दिखाई देगा कि छाती में जमी बलगम पतला होने के बाद बाहर निकल रहा है।